अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज एक बार फिर हम बाड़े पे आए हैं, लेकिन आज बाड़े के अंदर हमने जाना है क्योंकि बाड़े पे पहले एक दो वीडियोस बना चुके हैं। तो बाड़े पे कैमरा मैन दिखा सके, बाड़ा साइड पे मेरी बैक साइड पे बाड़ा है, बाड़े की साइड पे एक नदी है। यहाँ का थोड़ा सा कुछ डरावने सीन वगैरह हैं जो मरना तेरे को डर नहीं लगता कि खतरनाक जगह वो आज आपको दिखाते हैं। वीडियो को आप पूरी देखें तो आपको अंत तक इंशाल्लाह मज़ा भी आएगा और थोड़ा सबक भी हासिल होगा। तो ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ये इस साइड की खतरनाक जगह उस साइड पे चलते हैं। आज भाड़े पे भी जाएंगे, भाड़े पे इस टाइम पे वो हैं मिनी बैल वगैरह तो चलने गए हुए हैं, तो लिहाजा हम चलते हैं उस साइड पे आज भाड़े पे। ये जैसे कि ये देख रहे हैं आप भैंस हैं, थोड़ा ये चलने गई हुई दिखाना वाना खा के आई हैं। तो अभी चलते हैं नदी है, आपको देखो क्या सिचुएशन है, किस तरह के माहौल है इधर। कुत्ते भी ख़तरनाक हैं और उसके अलावा शहद की मक्खियों के छत्ते भी हैं और उसके अलावा काफ़ी ख़तरनाक चीज़ें हैं। बस चल झूठ। थोड़ा एहतियात करके चलना पड़ता है। तो आपको दिखाते हैं जगह ख़तरनाक है, गिर भी सकते हैं, लेकिन उनका काम है डेली का ही चलते रहते हैं। लेकिन नदी है, नदी चढ़ हुआ फिर तो अंदर जाना पॉसिबल नहीं है। है तो नदी भी फुल चढ़ी हुई है, लेकिन नदी भी गिर गई है। में 5 लड़के डूब के मर चुके हैं। ये जगह मुझे खतरनाक लगी है। दूसरी साइड से थोड़ा देखते हैं, रास्ता हुआ तो इधर आओ। ये इस साइड से देखते हैं, कोई रास्ता हुआ तो नदी के करीब जाएंगे। छोटा चुन्नू मुन्नू भी अगर ये नहीं होता फिर कुछ करता है, घर पे ठीक नहीं रहता साथ जाने के लिए। तो यहाँ से अगर रास्ता हुआ तो फिर चलेंगे, नहीं हुआ तो फिर माजरत। अच्छा ठीक है। नहीं जी, यहाँ पर भी पानी मुसम्मल, इसको पकड़ना। आसमान देखते हैं तो रास्ता हुआ तो बच्चे को मैंने मान दिया। जादू भी नहीं आ रहा, जादू डर रहा है। दिखाया तो एक सारा कीचड़ नदी होती है ये। तो सर यही है यार, यहाँ पे बस ये जगह थोड़ा ख़तरनाक है। यहाँ पे मफरूर भी यहाँ पे आके ठहरते हैं, जो फसल वगैरह जिस चीज़ में भी आते हैं तो वो बेचारे यहाँ छुप के अपना गुसल बसर करते हैं। इसके अलावा और भी जो खतरनाक चीज़ें हैं, जैसे कि इसमें जिन्नात वगैरह भी आते हैं, असरात वगैरह आते हैं। अच्छा ठीक है। यही देखने कैसा घना जंगल है और ख़तरनाक जगह है, जिसमें छत्ते भी लगे हुए हैं शहद की मक्खियों की, छोटी बड़ी, और जिन्नात वगैरह तो खैर ऐसी अक्सर जगहों पे होते हैं। अच्छा और नदी नहीं हुई तो फिर कभी इंशाल्लाह आएंगे तो आपको अंदर भी पूरा भी करवाएंगे। आना मुश्किल होता है लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे वीडियो बनाने के लिए आएंगे। अभी पानी नहीं होता तो अभी भी इधर चले जाते। तो वो देखें, अगर ये भैंसे दिखा सके, आ रही उस साइड से थोड़ा ना खुश करके आ रही है अपने आप। खुला छोड़ने से जानवर खुश रहते हैं। मेन काम जो मेरे चैनल पे है वो हमारे जानवरों की वीडियो बनाना, ये हमारी बीमारी उसकी सोल्यूशन के लिए। तो मेन काम मेरा ये है, लेकिन फिर भी अभी कोई ऐसा ख़ास मिला नहीं मुझे कोई उसका, तो मैंने बोला चलो कोई दिन जाए ना जाए तो इधर आके ये वीडियो बना लिया। वो बच्चों को देखो, बच्चे कहाँ से ऊपर पाइपों के ऊपर से जा रहे हैं यार। वो अभी एक जगह था मेरे को, तो उसने बोले ना साइड से रास्ता है, देखते हैं अगर वो रास्ता तो
वहाँ से अंदर चले जाएंगे। तो फिर मैं तो कोशिश पूरी कर रहा हूँ अपनी तरफ से कि अंदर जाके दिखाते हैं, नहीं हुआ तो फिर यहीं से वापस चले जाएंगे। ये देखिए ये बिल जो आपने क्योंकि अगर बच्चे हैं इनसे दूर ही रहा जाए तो सही रहेगा। अगर इनकी माँ आ गई तो फिर वो छोड़ेगी नहीं यहाँ पे हमें। इससे बड़ा खूबसूरत फिर ऐसे ऐसे बिल वगैरह बने होते, नेवले, सांप। बच्चे भी मेरे साथ हैं जो डर रहे हैं, बोल रहे हैं यार कि ये आप कहाँ लेके जा रहे हो। मजबूरी है कि वीडियोस बनानी, इसलिए उनको लेके साथ आ रहा हूँ। कुत्ते ने पहले ही लगा कर दिया, बोले इस साइड मत आना, नहीं तो हम छोड़ेंगे नहीं, एक आदमी को काटेंगे। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। यहाँ पर ये देखें कीचड़ है, कीचड़ ना होता तो फिर अंदर भी चले जाते। चल झूठा। ये रास्ता नीचे से जा रहा है, अगर आपको नजर आए तो ये रास्ता है यहाँ से, ये नहीं तो पानी है वरना चले जाते अंदर। रास्ता है तो सही निकला है पानी। तो चलते हैं फिर वापस ही, आगे जगह नहीं, मुझे पता नहीं था कि इधर भी नदी आई। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। फिर कभी इंशाल्लाह आपको यहाँ पे आए तो अंदर की सैर व तफरी भी करवाएंगे। ये खतरनाक जगह। जादू आया हुआ खामोश है, गजब बेइज्जती है। मैं जादू मेरे को बोल रहा कि यार मुझे यहाँ पे डर लग रहा है, तो मैंने बोला ये खुद ही बता दें आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे आके, बताओ। ये खतरनाक जगह, यहाँ पे हम भी डर रहे। तो यहाँ के आना चाहिए नहीं आना चाहिए बच्चों को? नहीं, हाँ, यहाँ पे बच्चों को नहीं आना चाहिए क्योंकि ये जगह से अभी हम आए जानवर के साथ यहाँ जंगल में, और यहाँ अभी हमें रास्ता तो मिल रहा है, हम कोशिश तो कर रहे हैं उस जगह जाने की। यहाँ बहुत डर लग रहा है, हमें भी डर लग रहा है, और हम कह रहे हैं वापस जाए, पर अभी हम थोड़ा सा घूमेंगे, देखेंगे जगह मिलती है तो आगे चलते हैं। जगह नहीं मिल रही हमें, अगर हम आगे चले जाते आपको वीडियो बना के बता देते। उनसे भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे, उनसे भी डर लग रहा है, चलते हैं। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। उस्मान भाई है, उस्मान भाई को भी डर लगने की जगह है, जगह सही नहीं है। देखिए कुत्ते अंदर बैठे हैं सामने, ये अंदर एक बैठा है, ये फंस गया सी जगह सही नहीं है बस। नहीं ये साइड पे कोई चीज़ गिरी, उसकी आवाज़ आई अंदर। मेरे साथ बच्चे भी हैं, थोड़ा मैं रास्ता भी सही नहीं है वरना अंदर चले ही जाते हैं। बच्चों को तो खैर डर ही लग रहा, बोल रहा वापस चलो। तो आए चलते हैं बाड़े की तरफ, वहाँ पे थोड़ा सा तो बन के ऊपर से दिखाएंगे कि यहाँ का व्यू कैसा आ रहा है। रास्ता मुश्किल है, कांटे वांटे भी हैं, जादू के पाँव में भी एक कांटा चुभा है। बहुत मुश्किल हो रही है यहाँ पे वापसी का, ये नहीं कि रास्ता नहीं मिल रहा ऊपर जाने का हमें। ये देखें कांटे हैं सारे रास्ते में, कांटे ही कांटे पड़े हैं। कोशिश करते हैं कि ऊपर वापस पहुंचा जाए बंद पे। और ये वापसी का रास्ता में मिल चुके हैं हम लोग। अभी ये बंद सामने, बंद पे चढ़ेंगे। रास्ता वहाँ से है, यहाँ से नहीं, यहाँ से भी चढ़ जाएंगे। मेन रास्ता वहाँ से है। ये इसको मैं इधर ही छोड़ के गया था तलहा को बंद पे, इसको साथ लेके नहीं गए क्योंकि नीचे जगह सही नहीं था। जो आगे जाते हैं ना तो यहीं छोड़ के हम लोग गए। ये हम ऊपर चढ़ रहे हैं बंद पर। वो सामने बाड़ा है, बाड़े पे तो डेली का काम है मेरा ना। बाड़े के लिए अगर आपको जानवरों के बारे में किसी भी हवाले से कोई अपडेट लेनी हो तो भाई से पूछ सकते हैं आप। ये देखें ये सामने नदी, इसके पास में जाना चाह रहा था लेकिन रास्ता नहीं मिला। ये सामने आपको इमारत नज़र आ रही है, बिल्डिंग वगैरह बनी हुई। ये जो है ना बंद, दूसरा बंद है, उस पार इधर जाने भी नहीं देते, इधर आर्मी वालों का इलाका है। ये भी जाने
नदी हम पार करेंगे तो वहीं से आ जाएंगे ऊपर, बोलेंगे बाबा इधर क्या करना है, ये जंगल देखें कैसा घना जंगल है। तो आज के व्लॉग में इतना ही। आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और तो अगर आपको बाड़े जिस चीज़ की वीडियोस आपको पसंद है आप कमेंट्स में बताएं, हम उस तरह की वीडियोस बनाया करेंगे। ये वैसे तो सामने बाड़ा है, अगर आपको बाड़े पे वीडियो बनानी है तो बता दें कमेंट्स करके, बाड़े पे बना लिया करेंगे। नहीं तो फिर जो हमारी खुद समझ में आता है, हमको ज़्यादातर तो मैं ये बनाता हूँ जानवर वगैरह पे। तो आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़। बस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट्स करके भी आप पूछ सकते हैं। It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.